अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये है नोकिया 1280। ये देख ले इसका ना ये जो होता है ना रिंगर और स्पीकर, ये दोनों से आवाज़ नहीं आ रही। और ये मैं चेक कर रहा हूँ, ये ना तो ये वाला प्रिंट आ रहा है और ये वाला नहीं आ रहा। और इसको अभी मैं देखूँगा कहाँ से ये ब्रेक है। ये वाला प्रिंट जो है ये वन है, ये नहीं आ रहा, ये वाला ओके। इसके बाद ये तो लाइट वाले हैं प्रिंट, ये है रिंगर वाले। ये जो प्रिंट है ये यहाँ से इसको प्रॉब्लम ये वाला है, यहाँ पे प्रिंट नहीं आ रहा। हाल ये होगा क्या करना है। ये तो आ रहा है, यहाँ से उठाना है प्रिंट और आपने इसको दिलवा देना। यहाँ पे बिल्कुल ठीक आ रहा है। यहाँ पे अटैच कर देना। बिल्कुल पावर होके आ रही है, यहाँ पे भी आ रही है।
एक नंबर तक होना चाहिए जितना भी गैस का है। ये रिंगटोन है और मैं इसको चेक कर रहा हूँ कि ये इसकी आवाज़ आ रही है या नहीं। चलो मैं दोबारा करना फिर मैं साइड पे मुझे जगह काल कर रहे हो पूरे भाई जाए बना रहे हो बनाओ उन्हें कर रहे हो। लगता है रिंगर भी चेंज करना पड़ेगा। रिंगर भी लगाया। तारक के नंबर से किया है तो मैं तारे नंबर से कर देता है जो नहीं हुकूम नहीं है सरकार को जो पूरे तेरे जो हुकूम करते रहे फिर उन्हें आखिर यार मैं 3-4 दिनों तो लाहौर चल गई कहता अज मैं फैसलाबाद आया कि फैसलाबाद लाई गई उनसे वो फिर फोन कर रहे कहते फिर मैं दस दिन नहीं हो जाना तो कीपैड काम नहीं कर रहा इसलिए मैं डबल उतार दिए हैं। उसके बाद उसको वॉश करने के बाद इसको ना चेक करूँगा।
वो आग लग गई, आग लग गई, आग लग गई।